अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। ओपन कीजिए प्लीज़ ऑक्सफोर्ड मॉडर्न इंग्लिश क्लास 5। वी वर रीडिंग अबाउट अ चैप्टर एंड वी आर गोइंग टू कंटिन्यू इट फ्रॉम पेज नंबर 122 एंड द नेम ऑफ चैप्टर वाज माई साइड ऑफ द माउंटेन। लेट्स स्टार्ट अगेन। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि एक लड़का जो कि दरख्त की खो में पहाड़ के दरमियान रहने आया है, उसके रहने के तजुर्बात कैसे थे। वो रिसेंटली अभी एक बर्फ़ के तूफ़ान का सामना करते हुए आगे बढ़ रहा था। आए अपने सबक को यहीं से शुरू करते हैं। When I wrote that last winter, और जब मैंने पिछली सर्दियों में ये लिखा था, I was scared and thought maybe I'd never get out of my tree। और मैं बहुत डर गया था और सोचता था कि शायद दोबारा मैं इस दरख्त से बाहर ना निकल सकूं। I had been scared for 2 days, मैं 2 दिन डरा रहा, ever since the first blizzard hit the Catskill Mountain। यकीनन तब से जबकि पहले तूफान ने कैट्सकिल माउंटेन को आके टच किया। When I came up the sunlight, which I did simply by poking my head into the soft snow and standing up, I laughed at my fears। और जब पहले दिन मैं उठा और मैंने सूरज की रोशनी को देखा, सिर्फ अपने सर को हल्का सा बर्फ़ पे मारते हुए मैं बाहर निकल आया तो मैं अपने डर पर बहुत हंसा। Everything was white, clean, shining and beautiful। हर चीज़ सफ़ेद, साफ सुथरी और खूबसूरत थी। The sky was blue, blue, blue। आसमान नीला था, नीला नीला। The hemlock grove was laced with the snow। जो दरख्त था वो भर गया था बर्फ के साथ। The meadows was smooth and white। जो मिडो थी वो भी सफ़ेद और बिल्कुल सिल्की थी। And the gorge was sparkling with ice। और उसकी ऊपर चोटी की शक्ल में बर्फ जमा हो चुकी थी। It was so beautiful and peaceful that I laughed out loud। ये इतना पुरअमन और खूबसूरत था कि मैं बहुत ज़्यादा हंसा। I guess I laughed because my first snowstorm was over and it had not been so terrible after all। मुझे लगता है मैं इस बात पे हंसा था कि मेरा पहला बर्फीला तूफान ख़त्म हो गया था और ये यकीनन खौफजदा करने वाला नहीं था। Then I shouted, और मैं चिल्लाया, I did it। मैंने ये कर दिखाया। My voice never got very far। मेरी आवाज़ कुछ ज़्यादा दूर नहीं जा सकी। It was hushed by the tons of snow। वो टनों बर्फ के नीचे दब गई। I looked for signs from the barren weasel। मैं देखने लगा कोई अलामतें बैरन वीजल के लिए। His footsteps were all over the boulder। उसके पाँव हर जगह नजर आ रहे थे। Also slides where he had played। और बिल्कुल झूला लेते हुए जैसे यहाँ पे वो खेलता रहा हो। He must have been up for hours। वो यकीनन कुछ बहुत से घंटे यहाँ खेलता रहा होगा। Enjoying the new snow। नई बर्फ का मज़ा लेते हुए। Inspired by his fun, उसके खेल से मुतासिर होते हुए I poked my head into my tree and whistled। मैंने अपने सर को अपना दरख्त के अंदर किया और मैंने सीटी बजाई। Frightful, एक डरी हुई। My trained falcon, मेरा सिखाया हुआ शिकरा flew to my fist, आके मेरी मुट्ठी पे बैठ गया। And we jumped and sat down to the mountain, making big holes and trenches as we went। और हम नीचे होते हुए सुरंग बनाते हुए जगह को खोदते हुए आगे बढ़ते गए। It was good to be whistling and carefree again। दोबारा सीटी बजाना और बेफिक्र होना बहुत खुशकुन था। Because I was sure scared by the coming of that storm। क्योंकि मुझे यकीन था कि अब मैं आने वाले तूफान से नहीं डरूंगा। I had been working since May। मैं मई से काम कर रहा था। Learning how to make a fire with flint and steel। कि किसी पत्थर से और स्टील से आग कैसे जलाई जाती है। Finding what plants I could eat। ये ढूंढते हुए कि कैसे प्लांट्स है जो मैं खा सकता हूँ। How to trap animals and catch fishes। किस तरह से जानवरों और मछलियों को पकड़ा जा सकता है। All this so that when the curtain of blizzard struck and Catskill, I could crawl inside my tree and be comfortably warm and have plenty to eat। और ये कि जब कोई बर्फीला तूफान कैट्सकिल्स को आके टच करे तो किस तरह से मैं अपने घुटनों के बल चलता हुआ अपने दरख्त में आराम से पहुंच सकता हूं और गर्मी में अपना रखा हुआ खाना खा सकता हूं। During the summer and fall, I had thought about the coming of winter। गुजरते हुए गर्मियों के मौसम में मैं सोचता रहा कि जब सर्दियां आएंगी। However, on the 3rd day of December, when the sky
blackened and the temperature dropped and the first flakes swirled around me. यहाँ तक कि जब आसमान काला हुआ और दर्जा हरारत नीचे गिर गया और मेरे इर्द गिर्द ठंडी हवाएं घूमने लगी. I must admit that I wanted to run back to New York. मैं इस बात को तस्लीम करता हूँ कि मैं वापस न्यूयॉर्क भागना चाहता था. Even the first night that I spent out in the woods, यहाँ तक कि पहली रात जो मैंने जंगल में गुजारी, when I couldn't get the fire started, और जब मुझसे आग नहीं जलाई जा सकी, was not as frightening as the snowstorm that gathered behind the gorge of mushroomed up over my mountain. मैं उस रात भी इतना नहीं डरा जब जंगल में मेरी पहली रात थी और मुझसे आग नहीं जलाई जा रही थी, जितना मैं इस बर्फीले तूफान से डर गया जिसने मेरे पहाड़ को एक गुंबद के तौर पे की तरह अपनी बर्फ से ढांप दिया था. I was smoking 3 stouts. It was 9 o'clock. मैंने आग जलाई हुई थी और 9 बज चुके थे. In the morning, सुबह के. I was busy keeping the flames low so they could not leap up and burn the fish. मैं आग के शोलों को मध्यम रख रहा था ताकि मेरी ट्राउट या मेरी मछली जल ना जाए. As I worked, जैसे मैं काम कर रहा था, it leashed to her tree stub. She seemed restless and pulled at her. 9 मिस हो गया. As I worked, it occurred to me that it was awfully dark for the hour of a morning. जैसे ही मैं काम कर रहा था मुझे पता चला कि सुबह गुजर चुकी है. Frightful was leashed to her tree stub, और दरख्त की खो में अंधेरा आने लगा जो कि बहुत डरा देने वाला था. She seemed restless and pulled at her tatters. Then I realized that the forest was dead quiet. और तब मुझे अंदाज़ा हुआ कि जंगल में मुकम्मल अंधेरा है. Even the woodpeckers that had been, यहाँ तक कि woodpeckers जो कि tapping around me all morning were silent, जो तमाम वक्त मेरे दरख्त के इर्द गिर्द अपनी चोंच मारते रहे, मुकम्मल खामोश थे. The squirrels were nowhere to be seen. देखने के लिए कहीं भी कोई गिलहरियाँ मौजूद नहीं थी. The jonquils and the chickadees and nuthatches were gone. तमाम jonquils, chickadees और nuthatches जा चुके थे. I looked to see what the baron weasel was doing. मुझे देखना था कि baron weasel क्या कर रहा है. He was not around. वो मेरे आसपास नहीं था. I looked up. मैंने ऊपर देखा. For my tree you can see the gorge beyond the meadow. मेरा दरख्त एक ऊपर को उठे हुए गुंबद की तरह इस चरागाह में मौजूद था. White water pours between the black wet boulders and cascades into the valley below. सफ़ेद पानी पहाड़ों के ऊपर सफ़ेद पानी पत्थरों के ऊपर से गुजरता जा रहा था जो कि स्याह रंग के पत्थरों पर दौड़ रहा था एक आबशार की तरह. The water that day was as dark as the rock. पानी उस दिन पहाड़ की तरह स्याह था. Only the sound told me it was still falling. सिर्फ मैं आवाज़ से जान पा रहा था कि पानी गिर रहा है. Above the darkness stood another darkness. अंधेरे के ऊपर एक और अंधेरा मौजूद था. The clouds of winter black and fearsome. सर्दियों के जो बादल थे वो स्याह और डरा देने वाले थे. They looked as wild as the wind that were bringing them. वो बिल्कुल उस हवा की तरह जालिमाना महसूस हो रहे थे जो उनको यहाँ लेके आ रही थी. I was sick with fright. मैं डर से उकता चुका था. I knew had enough food. मैं जानता हूँ मेरे पास बहुत खाना मौजूद है. But knowing didn't help. लेकिन इससे मुझे कोई मदद नहीं मिल रही. I was scared. मैं डरा हुआ था. I stamped out the fire and poked the fish. मैंने आग को बाहर निकाला और मछली को पॉकेट में से निकाला. I tried to whistle for frightful. मैंने खौफ से सीटी बजाना चाही. But couldn't purse my shaking lips tight enough to get anything out but puff. मैं सीटी बजाना चाहता था लेकिन सर्दी की वजह से मेरे होंठों का खिंचाव इतना बढ़ चुका था कि सिवाय पफ की आवाज़ के कुछ सुनाई नहीं दिया. So I grabbed her by the
So I grabbed her by the hide straps and are attached to her legs and we dove through deerskin door into my room in the tree. और मैंने उसके पाँव के साथ अपनी रस्सी को बांधा और अपने आप को खींचता हुआ मैं अपनी हिरन की खाल के ऊपर से दौड़ता हुआ दरवाजे के अंदर अपने कमरे में दाखिल हुआ, अपने दरख्त के अंदर। बहुत शुक्रिया स्टूडेंट्स। यू हैव टू रीड इट एंड मेमोराइज द डिफ़िकल्ट वर्ड्स। टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।